कौमी जुबान उर्दू ऐसी मोहब्बत करने वालों के लिए आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची केन्फ्रेंस का इनका किया गया दुनिया यादव के सबसे बड़े इस मेले में पाकिस्तान समेत दुनिया भर ऐसी नामवर अदीबों शायरों दानश्वरों सहाफियों फनकारों सियासी और समाजी शख्सियात समेत अहल इलम ने बड़ी तादाद में शिरकत की चार रोज तक जारी रहने वाली आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस की रंगा रंग तकरीब का अफ्तः वजीर सिंह सैयद मुराद अली शाह ने किया इजलास ऐसी खिताब करते हुए उन्होंने कहा के इंत पसंदी के माहौल को खत्म करने के लिए अदीब और शोरा बेहतरीन किरदार अदा कर सकते हैं हमें अपनी नौजवान नस्ल को किताबों के करीब लाना होगा हर जिले में नई लाइब्रेरियाँ कायम की जाएंगी अदब और उर्दू जबान के फरोख के लिए सिंधत हर मुमकिन ताउन करेगी वजी अली सिंध मुराद अली शाह का कहना था पहली की पहली आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस दो हजार आठ में मुनक़द की गयी और उसी साल ऐसी पीपल्स पार्टी की हुकूमत सुबह सिंध में मौजूद है अदबी महाफिल के इनका और फरोख के लिए हम इन तमाम इदारों के साथ काम करने को तैयार है जो इंत पसंदी के माहौल को खत्म करने के लिए ऐसी तकरीबा सजाते हैं सोशल मीडिया पर ऐसा मवाद फैलाना चाहिए जिससे हमारी नौजवान नस्ल का मुस्तबल संवर सके इस मौके पर सुबाई वजीर तालीम सकाफत सैयद सरदार अली शाह ने कहा कि आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस उर्दू जबान ऐसी मोहब्बत करने वालों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा मेला है जिसका सहरा आर्ट कौंसिल के सदर मोहम्मद अहमद शाह और उनकी टीम को जाता है बर सग़ीर में बोली जाने वाली तमाम जबानों ने मिलकर उर्दू जबान को जन्म दिया लिहाजा उर्दू जबान के लिए सबसे बड़ी आजमाइश ये है कि जिन जुबानों ने उर्दू को जोड़ा है आज उर्दू भी उन जुबानों से जुड़ जाए उर्दू जबान को एक माँ का रोल अदा करना होगा और सब जबानों को साथ लेकर चलना होगा सैयद सरदार अली शाह का कहना था की इंतहा पसंदी के तूफान को रोकने के लिए इंतहा पसंदों के बजाय अदीब और शुरा ऐसी डायलॉग किए जाए वजी सिंह के मशीर और एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुतुदा वहाब ने कहा कि जुबान और तहजीब किसी भी मुआशे का अहम हिस्सा होती है हमने कुछ और बनने की कोशिश में अपनी जुबान को भी बुला दिया है आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस हमारे खूबसूरत माजी को दोबारा जिंदा करने में मददगार साबित होगी और हमारी मौजूदा और आने वाली नस्लों को जुबान की अहमियत ऐसी रोशनास कराएगी सदर आर्ट कौंसिल मोहम्मद अहमद शाह ने कहा की चौदह साल पहले जब पहली बार आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनका किया गया था तो उस वक्त हालात साजगार नहीं थे कुछ तबकात नहीं चाहते थे तरह की कॉन्फ्रेंस हो लेकिन हमने उनके अजायम नाकाम बना दिए उन्होंने कहा कि जिस तरह एक सिपाही सरहद पर खड़ा रहता है उसी तरह हम भी बगैर तनख्वाह और पेंशन के तहजीब और के सिपाही हैं। कराची के अदबी हलकों के लिए आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस किसी ईद से कम नहीं होती पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मौजूदा हुकूमत ने तहजीब और सकाफत को परवान चढ़ाने में बहुत अहम किरदार अदा किया है बिलखसूस वजी अल सिंध सैयद मुराद अली शाह और वजीर सकायद सरदार अली शाहबे में अमन और कल्चर के फरोग में सबसे आगे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि ने भरपूर के बावजूद आर्ट्स काउंसिल को कभी इस बात पर पाबंद नहीं किया कि यहां कौन से प्रोग्राम होने चाहिए और कौन से नहीं अदब और सकाफत समाज के आईनादार होते हैं इसीलिए हम मार्च दो हजार बाईस में कौमी सकाफती कॉन्फ्रेंस का इनका करेंगे क्यूँकी हम इस धरती के हामी हैं हाल में उर्दू कॉन्फ्रेंस के इस मेले में मुख्तलि मौजुआत आरोप सैंतालीस सेशन हुए जिनमें उर्दू अदब मीडिया कुतुब की रूनुमाई शायरी तालीम और सकाफत और फनून लतीफ़ा सर फहरिस्त थे कॉन्फ्रेंस के आखिरी रोज मरूफ मुसनिफो अदी मुस्तर हुसैन तारड के एजाज में तकरीब एतराफ कमाल मनक़द की गयी जबकि दूसरे सेशन में नाम और सहाफियों ने पाकिस्तानी सहाफत का जायजा के गुफ, गुफ्तगू की कॉन्फ्रेंस के एक सेशन में मारूफ अदीब वानश्वर ख्वाजा मोइनुद्दीन को खराज अक़ीदत पेश किया गया जबकि मुल्क के हर दिल अजीज मिज़ा निगार अनवर मकसूद के साथ भी एक शाम मनाई गयी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस के इस मेले में आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की जानब ऐसी मारूफ मुसनिफो दानिश्वर निगाह हुआ शायर इमदाद हु एस आई यू टी के सरबरा डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड और बैंक ऑफ पंजाब की जानब से चार चार लाख रूपए नकद इनाम से भी नवाजा गया चौदवी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस में क्लासिकल रक्स भी पेश किया गया जिसमे मारूफ फनकारा नाहिद सिद्दीकी और सितार नवाज उस्ताद नफीस खान ने अपने फन का मुजाहरा किया आखिर में कवाली की महफिल सजाई गई जिसमें मारूफ कवाल फरीद अयाज और अबू मोहम्मद ने अपनी शानदार परफॉर्मेंस से समा बांध दिया और यूं चौदवी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस अपनी तमाम तरानाइयों के साथ अख्ताम पजीर हुई